हेलो दोस्तों, आप लोग का एमडी जाकिर यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज हम दिखाने जा रहे हैं कि इसमें जो है 20 रुपया कारण पूरा साइलेंसर खोला पड़ा और क्या कारण है, किस कारण से देख सकते हैं। देख सकते हैं कि जो इसका प्रॉब्लम है ये स्टेप फूल जाने के कारण पूरा गाड़ी पूरा आवाज बुलेट जैसा आवाज है कि पूरा स्टेप ये खुल चुका है। खुल के देख सकते हैं कि पूरा बाहर आ चुका है, ये पूरा बाहर आ चुका है। अब इसमें हम नया स्टेक लगाएंगे। देख सकते हैं कि नया स्टेक को हम इस तरह से लगाएंगे। इसको पहले स्टेक कूलर को साइड कर लेते हैं, बंद कर दी। ये स्टेक को अभी हम लगाएंगे, उसको कूलर को नहीं बिना कूलर से इस स्टेक को लगाएंगे। देख सकते हैं कि बिना स्टेक कूलर को इसको नट के चेकिंग करके हम लगाएंगे। इसको देख सकते हैं नट हम कर दे रहे हैं, इसको लगा देंगे।